हम खोल लेते वैगनार का इंजन। ये देखिए, पहले ये गाड़ी कहीं खुली हुई है, ये देखिए। अब इस नट की ऐसी हालत कर रखी है, इसको खोल कैसे सकती है बताओ जरा। गोल हो चुका है पूरा, गोल बुरी तरीके से, ये देखो। और ये ही नहीं, ये वाला भी देखो, दोनों गोल कर रखे हैं, ये भी गोल कर रखा है पूरा। 5 की अलग से खोलते हैं, बिल्कुल गोल हो चुका है। कैसे खोलें इसको भाई? सब मैकेनिक भाइयों से विनती है हाथ जोड़ के, थोड़ा सही से काम करा करें। इसको खोलने में हमें बहुत दिक्कत हो रही है। अब खोल तो देंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं खुलेगा, पर दिक्कत तो हो रही है ना। थोड़ा ढंग से करा करें, लापरवाही ना करें काम में।